अद्वैत हिंदुस्तान, हर खबर पर पहली नजर। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट द्वारा रोड वाइडनिंग का काम चल रहा है, तो जो उसमें मिक्सचर होता है उसमें आकर के जो रोडवेज के बस से टकरा गई, जिसके कारण दुर्घटना हुई है, जिसमें ड्राइवर गंभीर रूप से घायल है। इसके अलावा 11 लोग और घायल हैं। सभी लोगों का इलाज प्रारंभ कर दिया गया है। सुनिश्चित किया जा रहा है किसी तरह की इलाज नहीं है। बस में कितना यात्री सवार था? अभी तो निश्चित संख्या हमें नहीं मालूम हुई है, लेकिन जो घायल हुए हैं वो टोटल 12 इलाज चल रहा है। सर डेथ अभी डेथ